Bismillahirrahmanirrahim. The topic of our today's lecture is vertebrate sensory system, and it includes three main components or three main subtopics: lateral line system, hearing and equilibrium in air as well as in water. जब भी हम hearing और equilibrium की बात करेंगे, ये एक साथ इसलिए discuss किए जाते हैं बेटा, because these two senses are detected by the same organ in most of the vertebrates. Vertebrate sensory receptors उनके environment के according adapted होंगे. For example, those organisms which are living in the water, they are having a little bit of different sort of development of sensory receptors as compared to terrestrial organisms. Because air और water के अपने कुछ limitations और अपने कुछ advantages हैं बेटा. Highlighted कुछ points आप देख सकते हैं. एयर में लाइट और साउंड वेव्स जो है वो अच्छी तरह कंडक्ट हो रही होती हैं, बेहतर तरीके से. दैट्स व्हाई जो सेंसरी रिसेप्टर्स हैं टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स के, वो उसी के अकॉर्डिंग मॉडिफाइड होंगे. बट एयर कैन नॉट ट्रांसमिट अ लार्ज नंबर ऑफ केमिकल्स. दैट्स व्हाई सेंस ऑफ स्मेल जो है वो एयर में इतनी वेल डेवलप नहीं होगी. या एयर के अंदर लिटिल और इवन नो इलेक्ट्रिकल एनर्जी वो ट्रांसमिट नहीं हो रही होती. तो एयर में कौन सी दो चीजें एफिशिएंटली ट्रांसफर हो रही होती हैं? साउंड वेव्स एज वेल एज लाइट वेव्स. इसी वजह से एयर जो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स हैं इनके अंदर सेंस ऑफ विजन और सेंस ऑफ हियरिंग वेल डेवलप्ड होंगी, जबकि स्मेल की सेंस या इलेक्ट्रिकल सेंस ये टेरेस्ट्रियल के बजाय एक्वेटिक एनवायरमेंट में ज्यादा हेल्पफुल होती है. In water, however, sound waves, they travel both faster and farther than air. And water dissolves and carries a wide range of chemicals. But water, especially seawater, ये बड़ा अच्छा conductor होता है electrical current का, इसलिए वहाँ पर electrical sense काफी काम देती है. लेकिन जो limitation है, जिसको मैंने red color से highlight किया हुआ है यहाँ पे, water के अंदर limitation है बेटा light. Even in the clearer water, which are not turbulent waters, वहां पर भी light 600 feet या 200 meters तक penetrate कर सकती है बस. That's why light is a limiting factor in the aquatic environment. यहाँ पे vertebrate sensory receptors के हवाले से इतनी सी बात की गई कि वो environment के साथ relate करते हैं. ये diagram आपको नजर आ रही है. This diagram is showing lateral line system in fishes, which we are going to discuss in detail in the next slides. वर्टिब्रेट रिसेप्टर्स के अंदर कुछ सिमिलरिटीज हैं, लाइक सभी के पास रिसेप्टर्स होंगे, जैसा इससे पहले आपने इनवर्टिब्रेट्स में पढ़ा. एंड दिस रिसेप्टर्स सेल्स दे आर यूज्ड टू डिटेक्ट द इंफॉर्मेशन एंड द प्रोसेसिंग इन द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. प्लस द लेटरल लाइन सिस्टम, ईयर्स, आईज, स्किन, सेंसर्स, दे डिटेक्ट चेंजेस इन द एक्सटर्नल एनवायरमेंट एंड ऑफ सेवरल रिसेप्टर्स, फॉर एग्जाम्पल पेन और प्रोप्रायोसेप्शन. They detect changes in the internal environment of some familiar vertebrate animals. बेटा दो तरह के receptors होते हैं, external environment में changes detect करने के लिए और दूसरा internal environment की changes को detect करने के लिए. First of all, we are going to discuss lateral line system. Lateral line system is concerned with two types of senses. One of the senses is mechanoreception, as shown in this slide, and the sense which we are going to discuss first is the electrical senses. By the lateral line system. Lateral line system है क्या? Fishes की lateral side पे, left right side पे, mouth area में या पूरी body में कुछ specific system present होते हैं जो electrical sensing या next में जो body के साथ है उसमें हम पढ़ेंगे mechanical sensing के साथ concerned है. Here in this diagram you can see that there are certain canal systems which are connected with pores. Like these canal system, they are ultimately connected with certain pores, and these pores or canals are more commonly found in the head regions in aquatic environment. These pores, they are connected with an electrical organ, electrical sensor, that is ampullary organ. Any electrical field which is produced by most of the organisms in the aquatic environment is detected via these structures. Pores ke through electrical change transmit hoti hai canal and then ampulla,
एम्प्यूला एंड्स एट सर्टेन स्पेशलाइज्ड एपिडर्मल सेल्स. दी स्पेशलाइज्ड एपिडर्मल सेल्स आर एक्चुअली रिसेप्टर्स और सेंसरी न्यूरॉन. अब होता यह है कि कोई भी चेंज, कोई भी इलेक्ट्रिकल चेंज जो सराउंडिंग में आती है वो रिसेप्टर और फिर सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक कम्युनिकेट होगी. एंड सेंट्रल नर्वस सिस्टम आफ्टर प्रोसेसिंग दिस इलेक्ट्रिकल चेंजेस कम्युनिकेट्स हेल्प इन द डिटेक्शन ऑफ मेट और टू फाइंड फूड और प्रे इन द एक्वेटिक एनवायरमेंट. फिशेस इलेक्ट्रिकल सेंस या इलेक्ट्रिकल फील्ड्स को डिटेक्ट कर रही होती हैं, या तो प्रे को फाइंड आउट करने के लिए या ऑपोजिट मेट को फाइंड आउट करने के लिए. इसमें स्लाइड में उसी दोबारा से जो है उसी चीज की डिस्कशन की गई है कि इलेक्ट्रो रिसेप्टर जो है वो एम्प्यूलरी ऑर्गन है और हर ऑर्गेनिज्म ने एक वीक इलेक्ट्रिकल करंट या इलेक्ट्रिकल फील्ड जनरेट करनी होती है जिसको इस एबिलिटी की हेल्प से फिशेस डिटेक्ट करती हैं. और इसके पर्पसेस क्या क्या होते हैं? मेट्स फाइंड आउट करना, प्रे कैप्चर करना और टू अवॉइड प्रीडेटर्स. दिस इज एन स्पेशली वैल्युएबल सेंस इन डीप टर्बुलेंट वाटर. वो एरिया जहां पर लाइट इतना एफिशिएंटली पेनिट्रेट नहीं करती, विजन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, उन एरियाज में उस वाटर के अंदर टर्बुलेंट वाटर में सेंस ऑफ इलेक्ट्रिकल डिटेक्शन इज प्लेइंग मोर इम्पॉर्टेंट रोल एज कम्पेयर टू अदर सेंसेस. जो लेटरल लाइन सिस्टम है इसका एक दूसरा रोल भी है, लेकिन उस तरफ जाने से पहले ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनमें इलेक्ट्रिकल करंट डेवलप भी होता है और जो है वो इलेक्ट्रिकल सेंस या इलेक्ट्रो रिसेप्शन, इलेक्ट्रो कम्युनिकेशन को जो एनिमल्स यूज भी ज्यादा कर रहे होते हैं. फर्स्ट डायग्राम में यहाँ पे आपको ईल नजर आ रही होगी, इलेक्ट्रिकल ईल और इलेक्ट्रिकल रे. देयर नेम इंडिकेट्स दैट दे आर स्पेशलाइज्ड फॉर द प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिकल करंट. दे आर हैविंग सर्टेन इलेक्ट्रिकल ऑर्गन्स व्हिच आर स्पेशलाइज्ड टू प्रोड्यूस मोर इलेक्ट्रिकल करंट. अब जो इलेक्ट्रिकल ऑर्गन्स हैं जब ज्यादा इलेक्ट्रिकल करंट प्रोड्यूस करेंगे, दैट इलेक्ट्रिकल करंट, ये जो एक इलेक्ट्रिकल फील्ड जनरेट होगी ना बेटा इनके गिर्द, ऐसे इलेक्ट्रिकल फील्ड जो जनरेट होगी इन फिशेस के गिर्द, उस इलेक्ट्रिकल फील्ड में आने वाला कोई भी ऑब्जेक्ट वो डिस्टॉर्शन जनरेट करेगा, डिस्टर्बेंस जनरेट करेगा, और उस डिस्टर्बेंस को या डिस्टॉर्शन को डिटेक्ट करते हुए फिर इनकमिंग ऑब्जेक्ट की शेप या उसके डिस्टेंस का अंदाजा लगाया जा सकता है. डकबिल प्लेटिपस स्पाइनी ऑडिटर, ये भी इलेक्ट्रिकल फील्ड जो है वो जनरेट करके इलेक्ट्रो कम्युनिकेशन की एक एग्जाम्पल के तौर पे डिस्कस किए गए यहाँ पे. लेटरल लाइन सिस्टम इज नॉट ओनली कंसर्न विद इलेक्ट्रिकल रिसेप्शन बट इज ऑल्सो कंसर्न विद मैकेनिकल रिसेप्शन और मैकेनो रिसेप्शन. मैकेनो रिसेप्टर क्या होता है? अ मैकेनो रिसेप्टर इज एक्साइटेड बाई मैकेनिकल प्रेशर्स और डिस्टॉर्शंस, फॉर एग्जाम्पल साउंड, टच, as well as muscular contractions. Lateral line system of jawless fishes. Jawless fishes are known as cyclostomata, sharks, and some of the more advanced fishes, as well as aquatic amphibians, they include several different kinds of hair cell or mechanoreceptors called neuromasts. Neuromast kya cheez hote hain bhai, isko agar aap dekhe is diagram mein, neuromasts, they are more commonly distributed over the body surface as compared to the head region. ये neuromast clusters हैं fishes के और ये amphibians के. And these neuromast clusters, they help in the detection of mechanical reception, sound waves जो generate होंगी या water pressure जो generate होगा उसको easily ही detect कर सकते हैं. किसी एक न्यूरोमास सेल का स्ट्रक्चर इन्होंने एनलार्ज किया हुआ है इस डायग्राम के अंदर. इसका स्टेट स्ट्रक्चर न्यूरोमास सेल का, एनी फोर्स ऑफ वाटर इज इम्पोज्ड एज एक्टिंग ऑन दिस न्यूरोमास सेल. ये न्यूरोमास स्ट्रक्चर को वो फोर्स, जैसे वाटर की फोर्स जैसे लगेगी वो उसके अंदर डिस्टॉर्शन जनरेट करेगी. एज यू कैन सी हियर द चेंज इन द पोजिशन ऑफ दिस क्लस्टर ऑफ दिस सेल्स. अब इस चेंज को ये न्यूरोमास जो स्ट्रक्चर है, न्यूरोमास जो क्लस्टर नजर आ रहा है, इसकी बेस में मौजूद सेंसरी हेयर और सेंसरी सेल्स वो इसको डिटेक्ट करेंगे. एंड दिस चेंज इज कम्युनिकेटेड वाया सेंसरी न्यूरॉन टू द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. हियर इज अ लिटिल लाइन सिस्टम ऑफ अ बोनी फिश एज वेल एज एन एम्फीबियन एंड एक्शन ऑफ न्यूरोमास स्टिमुलेशन. द वॉटर ब्लू एरोज, इट फोर्सेज अ कैप लाइक स्ट्रक्चर कवरिंग अ ग्रुप ऑफ न्यूरोमास सेल्स.
टू बेंड और डिस्टॉर्ट, इसके अंदर बेंडिंग या डिस्टॉर्शन जनरेट हुई इस क्लस्टर में, देयर बाय डिस्टॉर्टिंग द स्मॉल सेंसरी हेयर्स एज वेल एज न्यूरोमास सेल्स प्रोड्यूसिंग अ जनरेटर पोटेंशियल. यहाँ पर एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा एंड दैट जनरेटर पोटेंशियल कॉजेज एन एक्शन पोटेंशियल इन द सेंसरी न्यूरॉन फॉर फर्दर कम्युनिकेशन. प्रीवियस स्लाइड में भी इन्हीं के हवाले से बेटा ये डिस्कस किया गया है that all neuromast are responsive to local water displacement or disturbance. बेटा ये जो आपको second diagram नजर आ रही है, here is a trout. Trout के बारे में आपने पहले भी सुना होगा और पढ़ा होगा that they move upstream against water currents. तो जो water currents है उनकी detection अपने neuromast clusters की मदद से करते हैं और किसी भी एरिया में जहां पे रह रहे होते हैं they move upstream against the water current by detecting water pressure by using this sense or mechanoreception. Well, hearing and equilibrium can be discussed in two areas. We are discussing it aquatic environment. तो हम पहले hearing की बात water के अंदर या fishes में ही कर लेते हैं कि फिशेस में भी जो रिसेप्टर्स हैं, आप फिशेस के अंदर अगर ईयर की बात करें तो एक्सटर्नल ईयर या मिडल ईयर इनमें आमतौर पे मिसिंग होता है. इन बोनी फिशेस रिसेप्टर्स फॉर इक्विलिब्रियम बैलेंस एंड हेयरिंग आर इन द इनर ईयर एंड देयर फंक्शन आर सिमिलर टू दोज ऑफ द वर्टिब्रेट्स. अदर वर्टिब्रेट्स की तरह इनमें भी इनर ईयर के फंक्शंस कॉमन होंगे जो हम आगे डिस्कस करेंगे. अभी इस डायग्राम में ये आपको फिश की इनर ईयर की बोन्स नजर आ रही है. दीज आर सेमी सर्कुलर कैनाल्स. Semicircular canals are more concerned with balancing as compared to hearing. Hearing के साथ जो है वो आप cochlea या दूसरे structures पढ़ेंगे, जबकि semicircular canals का हम काम पढ़ रहे होंगे with reference to balancing. ये कैसे fish के अंदर जो है वो balancing में या movement को detect करने में help करते हैं. Semicircular canals detect rotational movements and other sensory patches. They also help with equilibrium, balance and detection as well as direction of gravitational pull. Yani equilibrium mein ye sense zyada role play kar rahi hogi. Since fishes lack the outer and or middle ear, that's why aapko sirf isme inner ear nazar aa raha hai. Vibrations pass from the water through the bones of the skull to the inner ear. Skull ki jo bones hoti hain uske through hi jo hai wo vibration inner ear mein pass hongi. And a few fishes have chains of bony ossicles, जो कि modification है vertebrates की तरह, incus malleus tapes की तरह की, that pass between the swim bladder and the back of the skull. कि बाज जगह पे जो swim bladder है, उससे भी कुछ bony ossicles के through vibrations की detection यहाँ पे हो रही होगी. Vibrations that strike the fishes are thus amplified, stimulated by the swim bladder. And sent through the ossicle to the skull. So दो pathways हैं. एक pathway तो ये है कि जो skull की itself bones हैं, वो direct जो है वो communication करें. और दूसरा है जो swim bladder आपको नजर आ रहा है the back of the skull, back side, यहाँ से भी stimulation हो सकती है for vibrations को detect करने के लिए. Well, if we're discussing hearing and equilibrium in air, तो इसमें सबसे पहले amphibians की हम बात करेंगे. जितने भी टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स हैं, ऑल टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स आर हैविंग टू पोर्शंस ऑफ द एयर. वन इज कंसर्न्ड विद इक्विलिब्रियम. इक्विलिब्रियम का काम जो है वो करना होता है वेस्टिबुलर एपरेटस में. और वेस्टिबुलर एपरेटस में आमतौर पे आपको ये सेमी सर्कुलर कैनाल्स नजर आ रही होती हैं, जो डिफरेंट एक्सेस में, एक्स एक्सेस, वाई एक्सेस, जी एक्सेस में अरेंज होंगी. और ये इक्विलिब्रियम का जो काम है सेमी सर्कुलर कैनाल्स के थ्रू होगा. सेकेंड पोर्शन इज कॉक्लिया. कॉक्लिया के अंदर जो है वो कॉक्लियर फ्लूइड होता है एंड कॉक्लियर नर्व इसके साथ कनेक्टेड होती है आगे. इट इज मोर कंसर्न विद हेयरिंग. इसका काम हेयरिंग से मुतालिक होगा. देन वर्टिब्रेट्स, इट इज हैविंग टू फंक्शंस और टू यूनिट्स. इसमें एक अपरेटस जो हेयरिंग करता है उसे कहते हैं बेटा ऑडिटरी अपरेटस, फर्स्ट पॉइंट. एंड सेकेंड पोर्शन विच इज कंसर्न विद इक्विलिब्रियम इज द वेस्टिबुलर अपरेटस. जो डायग्राम आपको नजर आ रही है अपर डायग्राम, इसमें हमने वेस्टिबुलर और हेयरिंग एपरेटस को सेपरेटली ये शो किया हुआ. और जो लोअर डायग्राम है इसमें कॉक्लिया के एनलार्ज्ड इमेज है.
इसको हम डिटेल से डिस्कस कर रहे होंगे विद रेफरेंस टू ह्यूमन ईयर इन द नेक्स्ट स्लाइड्स. साउंड रिजल्ट्स व्हेन प्रेशर वेव्स ट्रांसमिट एनर्जी थ्रू सम मीडियम सच एज एयर और वाटर, और साउंड यूजुअली वाइब्रेशंस के थ्रू डिटेक्ट होती है. हियरिंग इन एयर पोजेस अ सीरियस प्रॉब्लम. जो साउंड वेव्स ने प्रेशर जनरेट करना होता है जिसने जाके टिम्पैनम को एक्टिवेट करना है, टिम्पैनम को स्टिमुलेट करना है, उसकी बात हो रही है. क्यों? प्रेशर एज कम्पेयर टू वाटर इज वेरी लेस, लेस देन 0.1% ऑफ द प्रेशर दैट इट इज प्रोड्यूस्ड इन वाटर. Adaptations to hearing in ear resulted from the evolution of an acoustic transformer, sound transformer that incorporates a thin stretch membrane called the eardrum or tympanum. यहाँ से जो वो transmit होंगी आगे. ये अगर बाकी human ear या mammalian ear की बात करें तो इसमें कुछ malleus, incus, stapes, then oval window, उसके through जो वो transmission की बात की गई है. बाकी one by one जो है हम दूसरे वर्टिब्रेट ग्रुप्स के ईयर का स्ट्रक्चर भी देखने जा रहे हैं यहाँ पे बेटा. लाइक हियरिंग एंड इक्विलिब्रियम इन एयर और एम्फीबियंस. द टिम्पैनम फर्स्ट इवॉल्व इन द एम्फीबियंस. टिम्पैनम इज द पार्ट ऑफ मिडल ईयर. याद रखिएगा ये जो एम्फीबियंस हैं, एम्फीबियंस के अंदर भी जो है वो इनर ईयर और मिडल ईयर के स्ट्रक्चर तो नजर आ रहे होंगे, बट आउटर ईयर इज मिसिंग इन केस ऑफ एम्फीबियंस. The tympanum is modified cover or integument stretched over a cartilaginous ring. ये tympanum है एक modified सा structure जो नजर आ रहा है amphibians के अंदर. It vibrates in response to the sounds and transmits these movement to the middle ear, a chamber behind the tympanum. जो middle ear है इसमें columella और ये middle ear cavity oval window ये नजर आई होगी. Touching the tympanum is an ossicle. A small bony structure called the columella or stapes. Columella or stapes ये tympanum के साथ concerned connected है, और दूसरी तरफ ये जो है oval window इसके साथ इसका connection है बेटा. The opposite end of the columella stapes stretches the membrane of the oval window which stretches between the middle and inner ear. ये middle ear और ये आगे जहाँ पे semicircular canals आपको नजर आ रही हैं ये inner ear है. तो यहाँ पे आपने ये ऑब्जर्व किया दैट टिम्पैनम और इसके साथ जो है स्टेप्स का कनेक्शन कॉलिमुला का, जबकि लोअर साइड से लिम्स के साथ एक स्ट्रक्चर कनेक्टेड होता है अपर कुलम. एक बोनी स्ट्रक्चर है स्टेप्स या कॉलिमुला, ये टिम्पैनम के थ्रू कनेक्टेड होगा, और एक है अपर कुलम. इट इज कनेक्टेड वाय द लोअर साइड और द अदर साइड. और फिर इनर ईयर के अंदर ये सेंसरी पैचेस हैं जो हाई फ्रिक्वेंसी साउंड्स के लिए और लो फ्रीक्वेंसी साउंड्स के लिए हैं. दो तरह के साउंड्स जो है वो एम्फीबियंस रिसीव कर रहे होते हैं बाय द ईयर. एक बेटा हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स हैं जिनको ब्लू एरो के थ्रू शो किया गया, एंड दीज हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स व्हिच आर स्टिमुलेटिंग सेंसरी पैच ऑफ द हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स इन द इनर ईयर, ये बेटा ब्लू एरो से शोन है. डार्क ब्लू एरोज जो आपको नजर आ रहे हैं, दीज आर द एरोज व्हिच आर शोइंग high frequency sounds jo tympanum ke through aa rahi hongi. The example of high frequency sounds in amphibian are the mating calls. Jo mating calls season breeding season ke dauran amphibians produce karte hain, they are transmitted via the tympanum, stapes, this oval window and then to the inner ear for further processing. Lekin beta jo low frequency sounds hoti hain jo surrounding mein ki limbs ke sath leaves ki ya प्रे की प्रेडेटर की जो प्रोड्यूस होती हैं, वो ट्रांसमिट होंगी वाया अपर कुलम. ये रेड एरोस से यहाँ पे शोन है. अपर कुलम से जो है वो जाएंगी सेंसरी पैच फॉर लो फ्रीक्वेंसी साउंड में, और यहाँ से फिर आगे इसकी प्रोसेसिंग होगी. वेल इन द नेक्स्ट स्लाइड्स दिस टू टाइप्स ऑफ साउंड्स हैव बीन डिस्कस्ड. जस्ट लुक एट दिस. देयर हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स व्हिच रेंज फ्रॉम 1000 टू 5000 मेगाहर्ट्ज, दे आर ट्रांसमिटेड वाया टिम्पैनम, oval window and then sensory patch for high frequency sounds. And the second small ossicle or bone, operculum, is concerned with the transmission of substrate bone vibrations or low frequency sounds. So ye do tarah ke sounds amphibian ka jo ear hai, a neuron ya amphibians, unko
उनके थ्रू पास हो रही होती है. ए न्यूरॉन इज द स्पेशल नेम फॉर टेललेस एम्फीबियंस विच इंक्लूड टोड्स एज वेल एज फ्रॉग्स. मसल्स अटैच टू द अपर कुलम एंड कॉलमेला कैन लॉक आइदर और बोथ ऑफ दीज ऑसिकल्स. डिपेंड करता है कि एम्फीबियंस हाई फ्रिक्वेंसी साउंड रिसीव करना चाह रहे हैं या लो फ्रिक्वेंसी साउंड रिसीव करना चाह रहे हैं. हाई फ्रिक्वेंसी साउंड सिर्फ ब्रीडिंग सीजन के दौरान रिसीव होती हैं, अदरवाइज ये जो कॉलमेला या स्टेप्स का स्ट्रक्चर है ये अक्सर लॉक्ड रहेगा. एम्फीबियंस के पास ये एबिलिटी होती है, दे पोजेस द एबिलिटी टू लॉक वन ऑफ देम और बोथ ऑफ देम. तो कॉलमेला जब लॉक उस वक्त लॉक होगा जब सिर्फ लो फ्रिक्वेंसी साउंड रिसीव होनी है. अगर मेटिंग कॉल्स को रिसीव करना है या हाई फ्रिक्वेंसी साउंड्स को रिसीव करना है तो उसके दौरान मेटिंग कॉल्स को रिसीव करने के दौरान जो कॉलमेला या स्टेप्स का स्ट्रक्चर है इसको एक्टिवेट कर दिया जाएगा, जबकि अपर कोलम की जो ऑसिकल है इसको लॉक कर दिया जाएगा. एम्फीबियंस हैज द एबिलिटी टू लॉक वन ऑफ देम और बोथ ऑफ देम अकॉर्डिंग टू देयर फंक्शन. फिर एम्फीबियंस के बाद बात की गई है कि कुछ ऐसे एम्फीबियंस भी होते हैं जैसा कि सलामेंडर, इनमें टिम्पैनम मिसिंग होता है बिकॉज इनकी जो साउंड फ्रिक्वेंसीज इन्होंने डिटेक्ट करनी होती हैं दे आर मोस्टली लो फ्रिक्वेंसी कॉल्स. तो लो फ्रिक्वेंसी कॉल्स के लिए हमने देखा टिम्पैनम इम्पोर्टेंट रोल प्ले नहीं करता. नेक्स्ट पोर्शन इज द पोर्शन ऑफ रेप्टाइल्स, द टेयरिंग एंड इक्विलिब्रियम इन एयर और रेप्टाइल्स. ये रेप्टिलियन एयर बोन्स का स्ट्रक्चर यहाँ पे शोन है, अगर आप इसको देख सकते हो फर्स्ट डायग्राम में. ये लोअर डायग्राम्स में डिफरेंट पैचेस के थ्रू हाइलाइटेड एरिया नजर आ रहा है जो एयर ओपनिंग या एयर मार्क्स को शो करता है एम्फीबियंस के अंदर, रेप्टाइल्स के अंदर सॉरी. रेप्टिलियन एयर बोन्स इसमें मिडल ईयर को अगर आप नोट कर रहे हो दे आर हैविंग स्टेप्स ओनली विच इज कनेक्टेड विद द इनर ईयर, वाइल जो मेमिलियन ईयर है मेमिलियन ईयर बोन्स दे इंक्लूड एयर ड्रम के साथ जो कनेक्शन है डायरेक्ट इनका, मेलियस, इनकस एंड स्टेप्स. इनको भी हम बाद में डिटेल से डिस्कस कर रहे होंगे. बट द स्ट्रक्चर ऑफ रेप्टिलियन ईयर्स इज वेरिएबल इन डिफरेंट रेप्टाइल्स रेप्टिलियन ईयर्स. फॉर एग्जाम्पल द ईयर्स ऑफ स्नेक्स दे लैक अ मिडल ईयर कैविटी एंड टिम्पैनम. कि स्नेक में ना तो टिम्पैनम है ना ही जो है वो मिडल ईयर कैविटी है. आप इसको रिलेट कर सकते हैं प्रीवियस स्लाइड्स के साथ, दैट दे आर नॉट गोइंग टू प्रोड्यूस और रिसीव हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स इफ दे आर लैकिंग टिम्पैनम और मिडल ईयर कैविटी. अ बोन ऑफ द जॉ आर्टिकुलेट्स विद द स्टेप्स एंड रिसीव वाइब्रेशन ऑफ द सबस्ट्रेटम एंड वाइब्रेशन ऑफ द सबस्ट्रेटम एज वी हैव स्टडीड इन द प्रीवियस स्लाइड्स दीज आर लो फ्रीक्वेंसी साउंड्स. वाइब्रेशंस ऑफ द सबस्ट्रेटम आर द लो फ्रीक्वेंसी साउंड्स व्हिच आर रिसीव्ड बाय द animals if they are lacking tympanum or middle ear cavity. In other reptiles the tympanum may be present on the surface or in a small depression in the head. Kuch reptiles mein tympanum maujood hai. The inner ear of reptile is similar to that of amphibians. Humne abhi discuss kiya ke amphibians ke andar inner ear mein kya kya tha, semicircular canals or sensory patches which were ultimately connected with the nerves for the detection of low frequency or high frequency sounds. Birds ke andar jo hearing ke sensor that is quite well developed. Aur birds ne sound producing structures bhi develop kiye hain. Like sound producing structure in human is known as human or mammals is known as larynx aur ye top of the trachea pe hota hai. In case of birds sound producing structures they are known as syrinx. और सेरिंग्स टॉप ऑफ ट्रेकिया पे नहीं बल्कि बेस ऑफ ट्रेकिया के ऊपर प्रेजेंट होगा. हियरिंग इज वेल डेवलप्ड इन मोस्ट बर्ड्स एंड देयर एक्सटर्नल ईयर्स आर नॉट सो प्रोमिनेंट और नॉट सो कॉमन. लूज और डेलिकेट फेदर्स दे कवर द एक्सटर्नल ईयर ओपनिंग ऑफ मोस्ट ऑफ द बर्ड्स. वाइल मिडल एंड इनर ईयर स्ट्रक्चर्स दे आर सिमिलर टू द मैमल्स. जैसे कि आपको ये नजर आ रहा होगा बर्ड के ईयर का स्ट्रक्चर इस जगह पे. इनमें एक्सटर्नल ईयर फ्लैप आपको नजर नहीं आ रहा होगा, देयर इज नो फ्लैप ओवर हियर. यहाँ पे फ्लैप नहीं है, बस एक ओपनिंग नजर आती है जिसको यहाँ पे जो फेदर्स कवर कर रहे होंगे ये नजर आ रही होगी ओपनिंग. सराउंडिंग स्कल बोन्स है
आउटर ईयर कैनाल, टिम्पैनम विच लीड्स टू द स्टेप्स और कॉलम्यूला, फिर आगे इसमें कॉक्लिया का स्ट्रक्चर साथ इसे अटैच्ड है ओवल विंडो के थ्रू, जिसके थ्रू साउंड वाइब्रेशंस ट्रांसमिट होंगी, एंड वेस्टिबुलर एपरेटस सेक्यूल यूट्रिकल और सेमी सर्कुलर कैनाल्स। बेटा ये कंसर्न होंगी सेमी सर्कुलर कैनाल्स विद रेफरेंस टू बैलेंसिंग और इक्विलिब्रियम। तो बर्ड्स के स्ट्रक्चर, एयर का स्ट्रक्चर मैमेलियन एयर स्ट्रक्चर से रिजेंबल करता है, एक्सेप्ट दैट एक्सटर्नल फ्लैप इज मिसिंग। नेक्स्ट पोर्शन इज द हेयरिंग एंड इक्विलिब्रियम इन एयर इन मैमल्स। ऑडिटरी सेंसेस वर आल्सो इंपॉर्टेंट टू द अर्ली मैमल्स, एंड एडेप्टेशंस विच आर कैरिड आउट बाय मैमल्स इंक्लूड एन ईयर फ्लैप, द ऑरिकल and the auditory tube, external auditory canal, leading to the tympanum that directs sounds to the middle ear. In mammals, the long coiled sensory structures of the inner ear that contain receptor for the sound near the cochlea, and this structure provides more surface area for receptor cells and gives mammals greater sensitivity to pitch and volume that is present in other animals. Mammalian ears isi wajah se jo baaki ke nisbat zyada well developed hai. Since the structures and function of all mammalian ears are basically the same, तो हम यहाँ पे as a model human ear को detail से discuss कर रहे होंगे in case of mammals. Human ears की discussion detail से inshallah जो है वो हम next lecture में करेंगे बेटा। यहाँ तक queries या questions हैं तो वो मैं आप लोगों से ले लेता हूँ अभी।